कली आमे बलांगीर रेलवे स्टेशन ठारे तीनटा ट्रेन रिसीव करूँ। प्रथम ट्रेन टा विशाखापट्टनम रु आसीबो, द्वितीय ट्रेन टा राजकोट शहर रु आसीबो, तृतीय ट्रेन टा हमर तमिलनाडु रु आसीबो। बलांगीर जिलार अधिकांश पैसेंजर आसबार आमको जहाँ सूचना रही। तेणु ये तीनटा एक ट्रेन जो प्रवासी ओडिया माने फेरबे से निज निज ब्लॉक बा निज निजर अर्बन लोकल बॉडी को जावाई व्यापक व्यवस्था करा जायछि। से समय गुड़ाक ट्रेन आसवा समय को दृष्टि रखिकी सकाळ भोर 4टा समय आसंता काली 18 मे 2020 भोर 4टारू राति 11टा समय पर्यंत सहर में 144 धारा मुताबक कर्फ्यू जारी रही।